देख सकते हैं यहाँ प्रिया के साथ, क्या बताएं दोस्तों, पता नहीं क्या ऐसा अरे हो गया। देखा के ले लिया इसको हाथ धुलना रही कि ऐसे हाथ धुला जाएगा, तब ये कर रही है धुल रही है। अम्मी ऐसा दिन देखे ले रही कबो, चला नहीं रुआ, भगवान है दुख सुख लगा लाल, ठीक है, चुपा जा मत रोआ, सही हो जाए। प्रिया ओए प्रिया, ओए प्रिया, चुपा जा। कुछ करे कहले बाटा देख के दे बस पता चली घंटा में जिस करे करे। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हाथ धुल के पहले समझाना पड़ रहा है उसको, प्रिया को। अभी सुबह से बरस नहीं की है और प्रिया ऐसी रहती थी कि दोस्तों पहले मतलब खा पी के बरस करके खा पी के रेडी। यहाँ पैर धुल रही है मम्मी, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर है। क्या बताए दोस्तों, पता नहीं किसकी नज़र लग गई और कब किसको क्या हो जाएगा कोई नहीं जानता। दोस्तों यहाँ प्रिया है जो कि सुबह से खाई भी नहीं। इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो दोस्तों, प्रिया के अंदर एक उत्थी है। जब इसके पैर में या तो कुछ भी लगता था, जो गोड़वा फैला तापत रहे ऐसा छुआ जाता इनको कहीं हाली हाली गोड़वा को मुड़िया पटके लगा पैर हमारा गोड़वा छुआ गया मम्मी। हाँ दोस्तों मम्मी पैर धुल रही है। बिट्टू अम्मी कुछ पहचान आती है, पूछा कुछ पूछा, भूख लगल है, भूख लगल है ऐसी कहा ऐसी। हेलो दोस्तों इशारे में बात कर रही है मम्मी, तो प्रिया समझ रही है। हमारे साथ दोस्तों जैसे जैसे मम्मी कर रही है वैसे वैसे प्रिया कर रही है। देखिए आप लोग, देखिए दोस्तों जैसे मम्मी कर रही है वैसे वैसे प्रिया कर रही है। भगवान से आप लोग दुआ करिए कि जल्दी से ठीक हो जाए। प्रिया इधर देखो, तुम्हारे सब्सक्राइबर देख रहे हैं, देखो बोलो कुछ, बोलो कि दोस्तों आप लोग प्रार्थना करिए मैं ठीक हो जाऊं, बोलो। ओए ओए प्रिया, बच्चों जौन गलती भले तो माफ कर दिया, हाल दे मना तो नहीं खो जा। चुप रहो मम्मी, ना रो, रोले ठीक हो, रोले उतना मैं रोती बताओ, रोले ठीक हो, चुप पटा जा अब ठीक हो गया। बिट्टू बिट्टू इधर देखा, इधर देखा, इधर देखा, अम्मी के चुपवा दा ऐसा चुपवा दा अम्मा के चुपवा दा ऐसे कहीं चुपवा दा अम्मा है चुपवा दा ना चुपाए रोवतिया ना, चुपवा दा ऐसे कहीं के चुपवा दा। दोस्तों मम्मी को काम करने नहीं देती जब ठीक रहती है, पर आज ऐसा दिन आ गया है। कोई बात नहीं भैया, बस आप परेशान मत होइए, भगवान पे भरोसा रखिए, भगवान सब कुछ ठीक करेंगे। क्योंकि ये जिंदगी का ऐसा है ना, सुख दुख आता रहता है लाइफ में, लेकिन इतना बड़ा दुख नहीं देना चाहिए, वो तो भगवान दिए नहीं है। ये सब चीज़ें हंसता खेलता जिंदगी किसी से देखा नहीं गया, इस वजह से ऐसा आपके साथ हुआ है। और भगवान चाहेंगे जल्दी ही प्रिया ठीक हो जाएगी और प्रिया जैसे थी पहले वैसे ही हो जाएगी। और मम्मी का देख के रोना और आप सबका दुख देख के ना बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हो रहा, बहुत दुख हो रहा है। कि बस भगवान से यही प्रार्थना दुआ करते हैं हम लोग, भगवान ऊपर वाले जल्दी से सुन ले और जल्दी से ठीक करे प्रिया को। जो भी ऐसा किया है प्रिया के साथ, ऐसा करना नहीं चाहिए। और ये सब भूत प्रेत का जो अंश होता है ना, रियली मतलब वही चीज़ है ये, और दूसरा कुछ नहीं है। कि प्रिया बोल नहीं रही है, प्रिया को कुछ पता ही नहीं कि मेरे हस्बैंड फिर मम्मी कौन है, कुछ नहीं जानती है। जबकि प्रिया इतना सबको मानती थी, सबका इतना
रिस्पेक्ट सबका इतना करती थी। मम्मी जी बोल रही हैं जो कि अगर प्रिया मतलब गलती से भी अगर पैर से छुआ जाता था तो तुरंत मतलब कि माथा टेकती थी। इतना ज़्यादा यानी हर किसी को मानती थी और हंसता खेलता ज़िंदगी में किसी से देखा जो कि दुश्मनी ही कोई निकला है इस तरह से करके उसको ऐसा करना नहीं चाहिए था। पता नहीं लोगों के दिल में क्या होता है, क्यों ऐसा करते हैं कि कोई अगर आगे बढ़ रहा है, कोई अगर खुश है आगे बढ़ रहा है तो लोग देखना ही नहीं चाहते हैं। अमरनाथ प्रिया के साथ ऐसा होना नहीं चाहिए, लेकिन क्या बताएं। मतलब कल से ही वीडियो देख रहे हैं हम कि इस तरह से इतना मतलब प्रिया का ऐसा हरकतें और मतलब कुछ भी नहीं समझ पा रही। जो इशारों से अगर किया जा रहा है वो चीज़ वो समझ रही है, लेकिन एक भी शब्द बोल भी नहीं रही कि कुछ जिसे बोले, कुछ भी नहीं कर रही है। पता नहीं क्या हुआ है ऐसा कि इशारों से सिर्फ समझ रही है। इशारा यानी कि अगर उस मम्मी कुछ बोल रही हैं, कुछ कह रही हैं, करके दिखा रही हैं, वो चीज़ प्रिया कर रही है, बाकी अपने से कुछ नहीं कर रही है। और कब किसके ऊपर कौन सा दुख आ जाएगा कोई नहीं जानता है कि हम कब अच्छे हैं, कब हम सुखी है, कब जीवन सुख में है और कब दुख में आ जाएगी, ये चीज़ें किसी को पता नहीं रहता है। ऊपर वालों ने भी क्या क्या खेल खेलता है शायद पता ही नहीं इंसान को। हम मतलब किसी को पता ही नहीं चलता भगवान कब क्या करेंगे। और पता नहीं इस घर में किसकी नज़र लगी हुई। मालती के साथ वैसा हुआ, उसके बाद तब से फिर प्रिया के साथ, अमरनाथ प्रिया के साथ ऐसा हुआ है, समझ में कुछ नहीं आ रहा। लेकिन बस भगवान जो भी किए हैं, जितना भी दुख दिए हैं, अब ऐसा कुछ ना करे। आप लोग खुश रहिए अपने लाइफ में और आप सब भी प्लीज़ भगवान से ही प्रार्थना करिए वह जल्दी से प्रिया ठीक हो जाए। प्रिया जैसी थी पहले वैसी फिर से हो जाए और अच्छे से ठीक हो जाए। अपना हंसता खेलता ज़िंदगी जो पिछले टाइम में जैसे रह रहे थे लोग फिर से वैसे खुश हो जाएं। बस प्रिया जल्दी ठीक हो जाए, नहीं तो प्रिया का हाल किस तरह से हो गया है। प्रिया कितनी मतलब अच्छी, अब तो कुछ भी नहीं, उसको कुछ पता ही नहीं है कि क्या खाना पीना, ब्रश करना, कोई मतलब टाइम कुछ भी नहीं पता है। और ये कोई ना कोई तो एक चाल चला है, कोई ना कोई तो एक खेल खेला है, तभी जाके प्रिया के साथ ऐसा। नहीं तो ऐसा कोई बीमारी नहीं कि अचानक से इस तरह से आए, कोई कुछ ना कुछ तो किया है ज़रूर। ये पूरा भरोसा है क्योंकि जिस तरह से हम लोग देख रहे हैं और हमेशा ही देखते थे प्रिया और अमरनाथ मालती चौहान या जो भी हैं गोरखपुर के अक्सर देखते रहते हैं और इतना मतलब खूबसूरत अच्छी भी लगती थी। लाइफ भी इंजॉयमेंट था, खुश थे लोग अपने लाइफ में, बहुत ज़्यादा खुश थे। कभी कोई सोचा ही नहीं रहता है ना कि लाइफ में कब क्या हो जाएगी। चलिए बाकी बहुत दुख हो रहा है, आप लोग भगवान से प्रार्थना करिए कि जल्दी से प्रिया ठीक हो जाए। बाकी मिलूंगी मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। बस भगवान जल्दी ठीक कर दे प्रिया को, भगवान से यही उम्मीद है कि प्रिया को जल्दी ठीक कर दे, प्रिया जैसी पहले थी वैसे फिर से हो जाए।